الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وطبيب قلوبنا وشفاء صدورنا غوثنا وغياثنا ومغيثنا ومعيننا وقطبنا وفريدنا ونظامنا وسراجنا وولانا وشرفنا ونور عيننا محمد عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله صدق الله مولانا العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين بارگاہ رسالت میں درود پاک کا ہدیہ پیش کریں رسول اور آل رسول پر ایک مرتبہ اور ہدیہ درود پیش فرمائیں نبی اور آل نبی پر ایک مرتبہ اور باآواز بلند صلی اللہ علی النبی امی والہ صلی اللہ علیہ وسلم صلاتم و سلام علیک یا رسول اللہ محمد الرسول اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں یہ سیدھا سا ترجمہ ہے اس آئے کریمہ کا جس کی تلاوت کا میں نے شرف حاصل کیا ہے آیت کریمہ اللہ کا فرمان ہے ہر آیت اللہ کا کلام ہے جو میں بولوں گا وہ میری بولی ہوگی اور جو علامہ قمر الزماں فرمائیں گے وہ ان کا ارشاد ہوگا آپ جو کہیں گے وہ آپ کا کہنا ہے میں جو کہوں وہ میرا کہنا ہے اور جو خدا کہے تو یہ محمد رسول اللہ کہا کس نے اور یہ قرآن میں کہا ہے تو محمد رسول اللہ خدا نے کہا ہے یہ اللہ کا ارشاد ہے اور اللہ کا فرمان ہے لہذا ہیلی فیکس میں کوئی اگر مجھ سے پوچھ لے کہ محمد رسول اللہ کیا ہے تو اس آیت کی روشنی میں یہ کہنے کا ہمارا حق ہے کہ یہ خدا کی آیت ہے خدا کا فرمان ہے خدا کا ارشاد ہے اور خدا نے محمد رسول اللہ کہا ہے تو ایک بندے کو تو اطمینان ہو گیا کہ اللہ نے کیا کہا ہے مگر امتی ہونے کے ناطے دل میں یہ توقع پیدا ہوگی یہ رسول آپ کا کہنا کیا ہے یہ رسول آپ کا فرمان کیا ہے اے رسول آپ کا ارشاد کیا ہے تو پھر وہ دیکھیں گے کہ رسول ایک دو سے نہیں پورے مجمع سے کہہ رہے ہیں یا ایھا الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا اے لوگوں لا الہ الا اللہ کہو فلاح پاؤ گے ہم جب قرآن پڑھتے ہیں تو خدا کہتا ہے محمد رسول اللہ اور جب رسول کو دیکھتے ہیں تو وہ یہ کہتے ہوئے نظر آ رہے ہیں قولوا لا الہ الا اللہ کتنی خوبصورت تقسیم ہے کہ اے محبوب تیرا ذکر میں کروں میرا ذکر تو کرے لا الہ الا اللہ تم کہو محمد رسول اللہ میں کہوں
ताकि जो ला इलाहा इल्लल्लाह का दुश्मन हो वो तुम्हारे कहे का दुश्मन हो, और जो मोहम्मद रसूलुल्लाह का दुश्मन हो वो मेरे कहे का दुश्मन हो, वो मेरे फरमान का दुश्मन हो, वो मेरे इरशाद का दुश्मन हो। तो अब जिन लोगों ने ला इलाहा इल्लल्लाह ज्यादा कहा है गोया वो रसूल की सुन्नत पे अमल कर रहे हैं, और जो बार बार मोहम्मद रसूलुल्लाह कह रहे हैं वो सुन्नत किबरिया पे नजर रखते हैं। तो बंदा वही तो अच्छा है जो अपने रब को सामने रखे। देखो जिक्र अपने जाकिर से इंपॉर्टेंट होता है, बातें कोई और कहता हमारे दिल पर उसका असर कुछ और पड़ता, लेकिन जब हजरत अल्लामा कमरुज़्ज़मा बोलने लगे तो हर दिल यही कह रहा था कि मेरे दिल की बात है। जो तासुर पड़ा है वो उनकी शख्सियत और उनकी अहमियत को भी उसमें दखल है। तो बात तो बात है, लेकिन अगर ऊंची जात हो तो यकीनन ऊंची बात हो जाती है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। रसूल का जिक्र करने वाले एक हैं, मिटाने वाले अपनी कोशिश में मसरूफ है, लेकिन मिटाने वालों से पूछो कि रसूल का जिक्र मिटने की कोई इम्कान भी है, पॉसिबिलिटी भी है, या कोई इम्पॉसिबल गेम खेल रहे हो, रिजल्ट हाथ में आने वाला नहीं और अटेम्प्ट पे अटेम्प्ट कर रहे हो, कैसे रसूल का जिक्र तो एक दिन मिटाई ले जाएंगे। अरे मियां, रसूल का जिक्र तो मिटेगा ही नहीं, इसलिए कि जब तक जाकिर रहेगा जिक्र रहेगा, जब तक रसूल का जिक्र करने वाला है। और कहने लगे मौली साहब एक दिन तुम भी खत्म हो जाओगे, तब मैंने कहा दूसरे आलिम आएंगे, और कहा साहब उलमा ही खत्म हो जाए, तब मैंने कहा उम्मत रहेगी, और कहा उम्मत ही खत्म हो गई, तब कहा फरिश्ते तो रहेंगे, और कहा यार दुनिया ही नहीं रहेगी, मैं खुदा तो है। जब अल्लाह उनका जाकिर है तो जब तक हर जाकिर नहीं मिटता जिक्र नहीं खत्म होता। यही वजह है कि जहां जहां खुदा का जिक्र है रसूल का जिक्र है। आप देखिए कि अगर मैं मेहरबान हो जाऊं तो जब मेरा जो रिजेक्शन है उसमें आपका चर्चा होगा, अगर पाकिस्तान का वजीर आजम आप पर मेहरबान हो जाए तो मालूम हुआ कि पंजाब से लेकर के सरहद तक आप ही का जिक्र चल रहा है, अगर हिंदुस्तान का सदर मेहरबान हो जाए तो कश्मीर से कन्याकुमारी तक आप ही का चर्चा होता रहेगा, अगर मेजर साहब आप पर मेहरबान हो जाए तो मालूम है यूनाइटेड किंगडम में आप ही आप हैं, मतलब जिसका जहां तक इख्तियार है, जहां तक इख्तदार है, जहां तक हुकूमत है, जहां तक पावर है, जिसको प्यार करता है, जिससे मोहब्बत करता है, गली गली सड़क सड़क कूचे कूचे में नाम फैला देगा। तो जब मियां मामूली इख्तदार का ही आलम है तो परवरदिगार जो असल इख्तदार वही मुक्तदीर हकीकी है, वही मालिक है, वही खालिक है, वही कादिर है। तो कौनैन पर जिसकी हुकूमत हो और रसूल का जिक्र जिसे महबूब हो तो जगह बचेगी कहां जहां रसूल का जिक्र ना हो। जिंदगी पर उसकी हुकूमत है, बंदगी पर उसका कब्जा है, लिहाजा जिंदगी में भी रसूल का जिक्र, बंदगी में भी रसूल का जिक्र, जहां अल्लाह का जिक्र है वहां रसूल का जिक्र है। कलबे में अल्लाह का जिक्र है तो रसूल का जिक्र है, अजान में अल्लाह का जिक्र है तो रसूल का जिक्र है, नमाज में अल्लाह का जिक्र है तो रसूल का जिक्र है। रसूल का जिक्र कहां नहीं है? जमीन पे रसूल का जिक्र है, आसमान पे रसूल का जिक्र है, फर्श पर रसूल का जिक्र है, अर्श पर रसूल का जिक्र है, मकाबे रसूल का जिक्र है, लामकाबे रसूल का जिक्र है, यहां रसूल का जिक्र है, वहां रसूल का जिक्र है, आलम अरवाह में रसूल का जिक्र है, बदमे शोहदा में रसूल का जिक्र है, नबियों में रसूल का जिक्र है, सिद्दीकों में रसूल का जिक्र है, शोहदा में रसूल का जिक्र है, सालहीन में रसूल का जिक्र है, अहवास में रसूल का जिक्र है, अख्ताब में रसूल का जिक्र है, औताद में रसूल का जिक्र है, रकबा में रसूल का जिक्र है, नुकबा में रसूल का जिक्र है, सालहीन में रसूल का जिक्र है, मुजतहिदीन में रसूल का जिक्र है, मोमिनीन में रसूल। अरे अबू बकर तो बहुत बड़ी जात है, अबू बकर
अबू जहल के घर में रसूल का जिक्र है, अबू जहल की साजिश में रसूल का जिक्र है, उसकी कॉन्स्पिरेसी में रसूल का जिक्र है, किसी की मोहब्बत में भी उनका जिक्र है, किसी की अदावत में भी उनका जिक्र है, इबादत में उनका जिक्र है, कलमे में उनका जिक्र है, कुरान में उनका जिक्र है, हदीस में उनका जिक्र है, तफसीर में उनका जिक्र है, शरीयत में उनका जिक्र है, तरीकत में उनका जिक्र है, मारिफत में उनका जिक्र है, हकीकत में उनका जिक्र है, मसाइल में उनका जिक्र है, फजाइल में उनका जिक्र है, फिका में उनका जिक्र है, बुक्स में उनका जिक्र है, तकरीर में उनका जिक्र है, तनवीर में उनका जिक्र है, यहां भी उनका जिक्र है, पाकिस्तान में उनका जिक्र, हिंदुस्तान में उनका जिक्र, अफगानिस्तान में, और तो ये जहां किसी का जिक्र नहीं, यानी कब्रस्तान में भी उनका जिक्र है। मतलब बोका के साथ मादीनों का है, मादीनों का के साथ माकुंता तकुलो भी हजर रजुल, वहां भी रसूल का जिक्र है। जहां तुम अंधेर मचाए हो वहां भी उनका जिक्र है, जहां अंधेरा मचा है वहां भी उनका जिक्र है। रसूल का जिक्र हर जगह है, वो कौन सी जगह है जहां खुदा का जिक्र हो और रसूल का जिक्र ना हो? आसान में अल्लाह का जिक्र तो रसूल का जिक्र, कलमे में अल्लाह का जिक्र तो रसूल का जिक्र, कुरान में अल्लाह का जिक्र तो रसूल का जिक्र, हदीस में अल्लाह का जिक्र तो रसूल का जिक्र, मस्जिद में अल्लाह का जिक्र तो रसूल का जिक्र, खानकाहों में अल्लाह का जिक्र तो रसूल का जिक्र, मुसलमानों के घरों में अल्लाह का जिक्र तो रसूल का जिक्र, इंडिविजुअल हर एक के दिल में अल्लाह का जिक्र तो रसूल का जिक्र। वो कौन सी जगह है जहां अल्लाह का जिक्र हो? यहां जिक्र है, वहां जिक्र है, सब जगह जिक्र है। ऐसा कहने लगे जहन्नम में, मैंने सोचा जिक्र करता तो जाता ही क्यों, लेकिन अगर आप इजाजत दीजिए तो मैं साइकोलॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से इसको एनालिसिस करूं, इट इज पॉसिबल, हो सकता। अरे भाई जन्नत में रसूल का जिक्र होगा, इसमें कोई डाउट नहीं, इसलिए कि हर आदमी खुश होकर मस्त होकर के खुदा का शुक्र अदा करके, ये अल्लाह वेरी वेरी थैंक्स, ये अल्लाह बहुत बहुत तेरा करम है, तेरी मेहरबानी है कि तेरे रसूल को माना तो ये जगह मिली, उन पे कुर्बान होते रहे तो ये जगह मिली, तन मन धन की बाजी लगाती हो तो जगह मिली, रसूल की मोहब्बत में जीते रहे तो ये जगह मिली, मदीना चाहे दिखाई पड़े ना दिखाई पड़े, बारह रबीउल अव्वल भी दिखाई पड़ गया तो रसूल के लिए मिलाद किया तो ये जगह मिली, उनके उनकी फिक्र में रहे तो ये जगह मिली, रसूल को माना तो ये जगह मिली, और तेरे महबूब के लिए अपनों और परायों से टकराते रहे, रसूल दुश्मनों से कभी समझौता नहीं किया। अरे रसूल के दुश्मन को इमाम बनाना तो बड़ी बात, हमने गुलाम बनाना भी पसंद नहीं किया। अपनी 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 नमाज का इमाम क्या बनाते, अपने घर का गुलाम बनाना भी पसंद नहीं किया। रसूल के गद्दारों से अलहदा रहे तो ये जगह मिली, हे अल्लाह तेरा लाख लाख शुक्र है कि तेरे रसूल से मोहब्बत किया तो ये जगह मिली। हो सकता है कि उसी बात जहन्नम में कोई जहन्नमी हाथ मल करके कर, वेरी वेरी सॉरी, तो बड़ा गड़बड़ हो गया, हमसे क्या भूल हो गई, काश हमने रसूल को अपनी तरह ना समझा होता, काश रसूल पाक के खिलाफ कोई किताब ना लिखी होती, काश मर्दों के लिए कोई जेवर ना तसनीफ किया होता, मर्दों जेवर औरतों के उन्वान से मर्दों के बारगाह में न पेश किया होता, काश मैंने रसूल के इल्म गायब को जानवर और पागलों के उलूम से तशबी न दी होती, काश मैंने शैतान के इल्म की वसत को मानते हुए रसूल को कम न बताया होता, काश रसूल को अपने जैसा बशर न समझा होता, काश रसूल को अपना बड़ा भाई न समझा होता, अपनी एक एक गलतियां याद कर रहा है, काश जमात के चक्कर में पड़कर मैंने दामने गौसे आजम न छोड़ा होता, मैंने दाता को क्या छोड़ा। अरे मेरी तो पोजीशन यो हो गई कि अब इस दिल में दाता नहीं कुछ समझ में आता नहीं, जिस दिल में दाता नहीं उसको कुछ समझ में आता नहीं, अब वो परेशानी में मुब्तला होकर के कह रहा काश मैंने रसूल को माना होता, काश उस तरह माना होता जैसे सिद्दीक ने माना था, काश उस तरह माना होता जैसे हुसैन ने माना था, काश उस तरह माना होता जैसे अब्दुल कादिर जिलानी ने माना था, काश उस तरह से माना होता जैसे अली हुजैरवी ने माना था, काश उस तरह से माना होता जैसे हसन संजरी ने माना था। आज हमसे गलती, कम से कम हमारी समझ में वही बात आ जाती जो इमाम अहमद रजा ने समझाया था, जो फजले हक खैराबादी ने समझाया था, जो मुफ्ती सादुद्दीन ने समझाया था, यह भी समझ में नहीं आ रहा है। अब इतनी बड़ी भूल हो गई है और वो चीख रहा है, चिल्ला रहा है, जल रहा है और जल जल के कह रहा है काश मैंने रसूल को माना होता, काश मैंने रसूल को माना होता। वो अफसोस कर रहा है और अफसोस में जिक्र रसूल हो रहा है, वहां भी जिक्र रसूल हो रहा है। मगर मेरे दोस्तों, जन्नत में भी जिक्र हो रहा है, जहन्नम में भी जिक्र हो रहा है, मगर दोनों जाकिर बराबर नहीं है, इसलिए कि जन्नत में जो जिक्र हो रहा है वो अलग है और जो जहन्नम में जिक्र हो रहा है वो अलग है। जन्नती भी जिक्र कर रहा है और जहन्नमी भी जिक्र कर रहा है, मगर दोनों के जिक्र में फर्क है। जन्नती मसरूर होकर जिक्र कर रहा है, जहन्नमी मजबूर होकर जिक्र कर रहा है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला
سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد و بارک وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ. تو کوئی ایسی جگہ نہیں ہے جہاں اللہ کا ذکر ہو اور رسول کا ذکر نہ ہو. ایک جگہ ہے جہاں اللہ کا ذکر تو ہے رسول کا ذکر نہیں ہے, اور وہ جگہ ہے جب آپ لائن کو پکڑ کر پٹکتے ہیں یا مرغے کو لے کر کے اس کی گردن تو چھری رکھتے ہیں تو کہتے ہیں بسم اللہ اللہ اکبر بسم اللہ اللہ اکبر بسم اللہ اللہ اکبر, اللہ ہی کا ذکر کرتے ہیں. وہ جگہ آپ رسول کا ذکر نہیں کرتے. رسول کا ذکر نہ کرنا, بسم الرسول نہ کہنا ممنوع حرام, اس لیے کہ تو نے اتنا نہیں سوچا کہ جس مرغ کو تو ذبح کر رہا ہے, جس بکرے کو تو ذبح کر رہا ہے, جس گائے کی گردن پر تو چھری پھیر رہا ہے, ذرا گائے کے دل سے پوچھئے مقام کون سا ہے, ذرا اس حلال جانور سے دریافت کر کی پوزیشن کیا ہے. اس کی گردن پہ تم چھری پھیر رہے ہو, اس کی شہرک کاٹ رہے ہو, اس کے جسم کا سارا خون باہر نکالنے والے ہو, وہ تڑپ تڑپ کے ٹھنڈا ہو جائے گا, اتنے مشکل مرحلے سے وہ گزرے گا. یہ مقام غضب ہے, یہ مقام ذبح, اور اس مقام ذبح پر, اس غضب و قہر کے مقام پر یاد رکھ میرا خدا اگر رحمان و رحیم ہے تو قاہر و قہار بھی ہے, جابر و جبار بھی ہے. لہذا اس مقام ذبح پر قاہر کا ذکر کرو تو مناسب ہے, جبار کا ذکر کرو تو مناسب ہے, قہار کا ذکر کرو تو مناسب ہے. اس مقام پر رحمت عالم کو آواز نہ دو, رحمت للعالمین کا ذکر نہ کرو, کیونکہ نادان جان لینے کے لیے ان کا ذکر نہیں کرتے, جان بچانے کے لیے ان کا ذکر کرتے, زندگی کی حفاظت کے لیے ان کا ذکر کرتے. آپ شاہ صاحب ادھر آ جائیے, سبھی لوگ آگے آ جائیے, مولانا امان اللہ صاحب آگے آ جائیے, جگہ خالی ہے. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی سیدنا مولانا محمد و بارک وسلم صلاتا و سلاما علیک یا رسول اللہ. تو حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا چرچا ہر جگہ ہے. اب اس میں امپورٹنٹ چیز جو ہے وہ ایک ہے لفظ رسول کو سمجھنا. رسول کہتے ہیں بھیجا ہوا, اور بھیجنے کے لیے تین بات ضروری, اگر تین میں سے ایک بھی کم ہو جائے تو بھیجا ہی نہیں جا سکتا. نمبر ایک بھیجنے والا, اگر بھیجنے والا نہیں تو کون بھیجے گا؟ ایک آنے والا, کوئی آنے والا نہیں تو کیا بھیجو گے؟ تیسرا پانے والا, کوئی پانے والا نہیں تو کہاں بھیجو گے؟ جب رسول میسنجر ہے اور وہ بھیجا گیا ہے تو بھیجنا پایا گیا, اور جب ارسال ہوا ہے تو تینوں ہونا ضروری ہے. تم ایک پوسٹ کارڈ بھیج کے دیکھو, اسلام آباد کے پتے پر پوسٹ کارڈ بھیجو تو بھیجنے والے آپ ہوئے, جانے والا پوسٹ کارڈ ہوا, اور پانے والا اسلام آباد ہوا. اگر ایڈریس نہ لکھو تو کہاں جائے گا, اور پوسٹ کارڈ ہی نہ ہو تو کون جائے گا, اور آپ نہ ہو تو بھیجے گا کون؟ تو بھیجنے کے لیے تین بات ضروری ہے. اس بھیجنے پر غور کیجئے, بھیجنا لفظ کوئی بہت امپورٹنٹ لفظ نہیں, اللہ کرے یہ بھیجنا آپ کے بھیجے میں آ جائے. تو خدا نے جو ہیلی فیکس بھیجا ہے مجھے وہ کام آ جائے. تو ایک تو چاہیے بھیجنے والا, دوسرا ہونا چاہیے آنے والا. اگر بھیجنے والا نہیں ہے تو ہو ول سینڈ, آنے والا نہیں تو ہو ول کم, اور اگر کوئی پانے والا نہیں تو کدھر. جب رسول بھیجے ہوئے ہیں تو بھیجنے والا بھی چاہیے, تینوں ذات ہونا, اور تینوں ذات ہے, بھیجنے والا اللہ, آنے والے رسول اللہ, اور بندوں کی طرف اللہ نے رسول کو بندوں کی طرف بھیجا. دوسرے لفظوں میں یوں بھی کہہ سکتے ہو, خدائے بزرگ و برتر نے نیچے والوں کی اصلاح کے لیے پراپر گائیڈنس کے لیے بیچ والا بھیجا. اے رسول تم بیچ میں کیوں؟ خدا بندے کے درمیان کڑی کیوں؟ جو ملا جو بیچ میں ہوتا ہے ایٹ دی سیم ٹائم اس کا تعلق اوپر بھی ہوتا ہے اور نیچے بھی ہوتا ہے. اے رسول آپ کو درمیان میں اسی لیے رکھا گیا
एक ही वक्त में आपका ताल्लुक खुदा से भी है और बंदों से भी है। खुदा से लो बंदों को दो, खुदा से सीखो बंदों को सिखाओ, खुदा से कुरान लो, ए रसूल तुमको जो चाहिए खुदा से लो, नमाज चाहिए खुदा से लो, शरीयत चाहिए खुदा से लो, ज़ाब्ता चाहिए खुदा से लो, दस्तूर चाहिए खुदा से लो, कॉन्स्टिट्यूशन चाहिए खुदा से लो, शरीयत चाहिए खुदा से लो, तरीकत चाहिए खुदा से लो, आयात चाहिए खुदा से लो, कानून चाहिए खुदा से लो, दस्तूर चाहिए खुदा से लो, ज़ाब्ता चाहिए खुदा से लो, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इस्लाम चाहिए खुदा से लो। ए रसूल तुम्हें जो चाहिए वो मुझसे लेते रहो और मेरे बंदो तुम्हें जो चाहिए वो मेरे रसूल से लेते रहो। कुरान रसूल से लेना, नमाज रसूल से लेना, हज रसूल से लेना, ज़कात रसूल से लेना, शरीयत रसूल से लेना। ए रसूल मैं तुम्हें दूंगा ताकि बंदे डायरेक्ट मुझसे ना कुछ लें, ना कुरान डायरेक्ट मिले, ना नमाज उन्हें डायरेक्ट मिले, ना शरीयत डायरेक्ट मिले। मैं सोचता हूं कि जब डायरेक्ट शरीयत नहीं मिलती तो डायरेक्ट मशीयत कैसे मिलेगी। रसूल के वसीले से। हां, जो बीच में होता है उसमें एक शान और होती है। मैं मुख्तसर सब तेजी से ले चलूंगा आपको। जो बीच में होता है ना ऊपर के बराबर होता है ना नीचे के बराबर होता है। जैसे एक लड़का सेकंड डिवीजन पास हो जाए तो कहेगा कि आई स्टूड सेकंड डिवीजन इन माई एग्जामिनेशन। आप आसानी से समझ जाएंगे कि ये फर्स्ट डिवीजन के बराबर नहीं है, क्योंकि सेकंड डिवीजन बीच का डिवीजन है, ना फर्स्ट क्लास के बराबर है ना थर्ड क्लास के बराबर। जो बीच में होता है ना ऊपर के बराबर होता है ना नीचे के। तो खुदा और रसूल के दरमियान की कड़ी है। इसका मतलब यह है कि ना खुदा के बराबर है ना बंदों के बराबर है। तो जो खुदा के बराबर करे वो गाली है और जो बंदों के बराबर करे वो बागी है। ये तो हमारा मुकद्दर है, ना गालियों में है ना बागियों में। मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल है। एक बात और अच्छी तरह समझ लीजिए, बीच की कड़ी है। ये बीच वाली उंगली ऊपर वाली से डायरेक्ट मिल सकती है, डायरेक्ट जब चाहे। लेकिन नीचे वाली उंगली ऊपर वाली से मिलना चाहे तो जब तक बीच वाली से ना मिल जाए, ऊपर वाली से मिल नहीं सकती। ये रसूल आप खुदा से डायरेक्ट मिल सकते हैं, लेकिन अगर बंदा अल्लाह तक जाना चाहता है तो जब तक रसूलुल्लाह को ना पा जाए अल्लाह तक जा नहीं सकता। तो मालूम हुआ कि कामयाब बंदा वो है जो रसूलुल्लाह तक जाए, जिसके जो रसूलुल्लाह के कुर्ब में जगह बना ले वो आबाद होके आबाद है, बर्बाद होके आबाद है। रसूल तक पहुंचना हमारी कामयाबी है। जो लोग रसूल तक नहीं पहुंचे, अच्छा दो किस्म से पहुंचते हैं, एक ईमानन पहुंचते हैं रसूल तक, एक इम्तिहानन पहुंचते हैं। एक ईमान ला करके पहुंचते हैं और एक एग्जामिनेशन के लिए पहुंचते हैं। जितने सहाबा हैं वो सब रसूल तक पहुंचे। और यही उमर इब्ने खत्ताब क्या कह के निकले थे जब इनको इंफॉर्मेशन मिली, 20 मुसलमान हो गए चुप, बर्दाश्त किए, 25 अरब बिकेम मुस्लिम, बर्दाश्त किए, 26, 27, 28, 30 हो गए बर्दाश्त किए, 35 हो गए, 35 अरब मुसलमान हो गए बर्दाश्त किया, जब इनको पता चला 39 अरब बिकेम मुस्लिम, बर्दाश्त के बाहर हो गए। बोले तो बहुत डे बाई डे सब बढ़ते चले जा रहे हैं, तो बहुत ज्यादा हो गए। तलवार खींच ली, काबे में बैठे थे, तलवार खींच करके बोले कि बहुत हो गया, 39 मुसलमान हो गए, अब 40वां नहीं होने दूंगा, अब चल करके रसूल को माजल्ला खत्म कर देता हूं, ना रहेंगे रसूल ना बनेगा मुस्लिम, 39 पर सब खत्म हो जाएगा, 40वां होगा ही नहीं। और ये कह करके निकले 40वां होने नहीं दूंगा। अंधेरे में चैलेंज देखो, कुफ्र की हालत में आप दावा देखो, 40वां होने नहीं दूंगा। ये जो लोग बोलते हैं ना 40वां मत करो, ये कोई नई बात नहीं है, ये तो कुफ्र की हालत में वो बोल चुके। अच्छा 40वां होने नहीं दूंगा, ये हजरत उमर ने किस हालत में कहा था? ईमान की हालत में नहीं कहा था ना। मालूम है 40वें की मुखालफत कुफ्र की हालत की अलामत है। मैं 40वां होने नहीं दूंगा,
और उधर कुदरत देख रही है, मशीयत देख रही, चल चालीसवा होने नहीं देगा तू, चल तो चालीसवा तू ही है, तू चल तो चालीसवा तू ही है। और जब सुन्नियों ने सुना कि फारूक आजम चालीसवा है तो सारे सुन्नियों ने कसम खा लिया चालीसवा नहीं छोड़ेंगे, ये चालीसवा नहीं छोड़ेंगे। अब देखो गए तलवार लेकर और वहां रास्ते में मिल गए, बोले तुम उमर कहां जा रहे हो, तुम्हारे रसूल के पास जा रहे हैं इसलिए। अरे पहले अपना घर तो देखो। अब वो घर गए, हे अल्लाह ये क्या, कहा देख ले चलना है रसूल तक ना, तो गुस्से में ले जाऊं, पहले गुस्सा ही अपने घर में उतार ले, क्योंकि रास्ता बदलने वाला इसीलिए पहले ही रास्ता बदल दिया मैंने। बहरहाल जो वाकया है आपके सामने, वो गया हजरत फारूक आजम मोमिन कामिल हुए, बारगाह रिसालत में हाजिर हुए। जब तक रसूल तक नहीं पहुंचे थे वो नाकाम आदमी थे, दरवाजा रसूल का खुला, निगाहे उमर निगाहे रसूल से, निगाहे रसूल निगाहे उमर से टकराती है, और दामने उमर को हिलाकर रसूल पूछते हैं क्या तुम्हारे ईमान लाने का वक्त ही आया। तो जबीन अकीदत तो मोहब्बत को झुकाकर वो कहते हैं अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। रसूल तक पहुंचने में वक्त का सबसे बड़ा जालिम जबरदस्त आदिल बन गया, जो अबू जहल की ताकत था वो मुस्तफा का कुव्वत बाजू बन गया, और इस्लाम के लिए वो जबरदस्त बारगाह रसूल में खादिम और पूरी उम्मत का मखदूम बन गया, जबरदस्त शख्सियत बन गई, रसूल हाल मिल गए, रसूल का कुर्ब मिल गया, रसूल तक उसकी पहुंच हो गई। एक जाना है कि ऐसा रसूल तक पहुंचा, अबू जहल ने भी तो कोशिश किया था, मुट्ठी में कंकरी लेकर के पहुंचा था, बताओ मेरी मुट्ठी में क्या है, रसूल ने कहा जो तेरी मुट्ठी में है वो बता दे मैं कौन हूं। तब दबाड़ा के लेट हुआ कि मामला तो वो तो जानता ही था मैं कंकरी लाया हूं, ये कंकरी तो बोलेगी नहीं, अब रसूल कह रहे हैं कि ये जो तेरे हाथ में है वो बता दे मैं कौन हूं, तब मेरे बारे में वो बोले। बड़ा खुश हुआ कि ये बेजान क्या बोले, बड़ा भरोसा था कि बेजान क्या बोले, लेकिन वो बेजान कंकरियां बोल पड़ी। जब घबराया तो रसूल की तरफ फेंका और भाग गया। एक जाना ये भी है, गए पीठ दिखा के चले आए, तो अबू जहल ने सबसे पहले रसूल को पीठ दिखाया, गया रसूल के पास पीठ दिखाया चला आया। आज चले जाओ गुंबदे खजरा के पास, कितने लोग पीठ दिखाए खड़े आए। मैंने पूछा ये तुमने कहां से सीखा, तो जब मदीने में इंतजामिया बुजहलियों के हाथ में हो तो जो कुछ हो जाए कम है। हम अदब से खड़े होकर सलातो सलाम पेश करते हैं, वो पीठ दिखाए हुए खड़े रहते, लेकिन आपने ये महसूस किया कि कंकरियों ने किन हालात में कलमा पढ़ दिया था। यकीनन अबू जहल एक नाकामयाब बशर निकला, एक नाकामयाब इंसान निकला, मगर उसकी मुट्ठी में जो कंकरियां थी उन्होंने पूरी दिलचस्पी से पूरे यकीन के साथ रसूल का कलमा पढ़ लिया। लेकिन कंकरियां जो पढ़ी गई हैं वो किसी वफादार की मुट्ठी में रहकर नहीं, कलमा इस्लामाबाद में पढ़ते हो, मीरपुर में पढ़ोगे, कराची के माहौल में पढ़ोगे, या हिंदुस्तान में जहां मुसलमानों की अक्सरियत है उस कस्बे में पढ़ोगे। क्या बहादुरी, कंकरियों से दर्श लो कि जब कंकरियों ने कलमा पढ़ा था तो किसी मुसलमान की मुट्ठी में नहीं थी, किसी सरपरस्त की मुट्ठी में नहीं थी, किसी हामी की मुट्ठी में नहीं थी, किसी मुत्तफिक की मुट्ठी में नहीं थी, किसी वफादार की मुट्ठी में नहीं थी, अबू जहल की मुट्ठी में है, अबू जहल की पकड़ में है, अबू जहल की गिरफ्त में है, अबू जहल के कंट्रोल में है, अबू जहल के कब्जे में है, अबू जहल के इख्तियार में है, अबू जहल के चंगुल में है, अबू जहल की मुट्ठी में है। लेकिन जब रसूल की इज्जत आबरू पर हमला हो गया,
तो कंकरी ने नहीं देखा मैं किसकी मुट्ठी में हूँ, उसने नहीं देखा मैं किसके शिकंजे में हूँ, उसने नहीं देखा कौन सी आबो हवा में हूँ, उसने नहीं देखा किस एटमॉस्फियर में हूँ, उसने नहीं देखा मेरी नेशनलिटी कहाँ की है, उसने नहीं देखा मेरी कौमियत कहाँ की है, उसने नहीं देखा कि हिकमत क्या कहती है, उसने नहीं देखा मसलहत क्या कहती है। पैगंबर की आबरू पर अपनी जिंदगी को दांव पे लगा दिया मामूली कंकरियों ने। इसी तरह आज हम बरतानिया के इस अजीमुशान जलसे में आज हम खुदा को हाजिर नाजिर जानकर पैगंबर को चश्मदीद गवाह बनाकर कादिरिया चिश्तिया सहरवर्दिया नक्शबंदिया के सिलसिलों के औलिया अल्लाह को अपना हामियो मददगार मानकर आज हम कसम खाते हैं कि अगर हमारी रगों में किसी मोमिन औरत का दूध है, अगर हमारे जिस्म में किसी मोमिन मर्द का खून है, अगर हमारी खून की रवानी में रसूल आजम की मोहब्बत है, गरीब नवाज का प्यार है, दाता गंज बख्श की उल्फत है, तो आज हम कसम खाते हैं कि अगर बरतानिया नहीं दुनिया के किसी हिस्से में किसी भी मुल्क के किसी भी इलाके में अगर रसूल की इज्जत आबरू पर हमला हुआ, रसूल की प्रेस्टीज को चैलेंज किया गया, तो हम भी नहीं देखेंगे हम किसकी मुट्ठी में है, हम भी नहीं देखेंगे हम किसके कंट्रोल में है, ये हम भी नहीं देखेंगे कि किसके कब्जे में है। इसलिए कि जो रिजल्ट हम इसलिए नहीं देखेंगे क्योंकि हमने देखा है कि जब फातिमा का लाल करबला की धरती पर आता है, करबला की धरती पर आता है, उसका मुहासरा कर लिया जाता है, उसका उसको घेरा जाता है, वो घेर करके एक दास्तां मुकम्मल है आपके सामने। लेकिन अभी जिस तरफ अल्लामा कमरुज़्ज़मा साहब ने आपको हिदायत दी है, जहां आपको होशियार कहा किया है, जहां आपको बेदार किया है, पूछना चाहता हूं कि इन लोगों ने क्या समझा है। इनके सामने याद रखना, हम ये नहीं देखते कि हम कहां हैं, हम ये नहीं देखते कि हम कितने हैं, और ये भी नहीं देखते किसकी इजाजत से आए हैं। तवज्जो चाहूंगा, हम ये भी नहीं देखते कि किसने हमें परमिट किया है आने को, इसलिए कि कंकरी ने नहीं देखा कि किसने चुना है, कंकरी ने नहीं देखा कि किसने सेलेक्ट किया, कंकरी ने नहीं देखा मैं कहां हूं, कंकरी ने नहीं देखा पावर किसका है। तो बरतानिया वालों कान खोल करके सुन लो, हम भी नहीं देखेंगे कि हमें रहने का हक दिया किसने, हम ये भी नहीं देखेंगे हमें लाया कौन है, हम ये भी नहीं देखेंगे कि माहौल कैसा है, और हम ये भी नहीं देखेंगे गवर्नमेंट किसकी है, अरे ये भी परवाह नहीं करेंगे कब्जा किसका है। इसलिए कि हमारे यहां मरने का नाम शिकस्त नहीं है, हमारे यहां मरने का नाम शिकस्त नहीं है, हमारे यहां मरने का नाम शिकस्त नहीं है, क्योंकि बद्र में मौत ने जिंदगी का रूप दिखा दिया है, उहुद ने शहीदों की सूरत में जिंदगी बांट दिया है। अगर करबला में हुसैन को मारा नहीं जा सका है, तो फिर आज कोई बातिल ताकत नहीं जो हुसैनियों को मार ले, जो बगदादियों को मार ले। गर्दन का कटना और है, शिकस्त खाना और है। इसीलिए मैं कहता हूं तुमने इस्लाम को समझा नहीं है। गेम के अंदर हार जीत होती है, स्पोर्ट्स में हार जीत होती है, पढ़ाई लिखाई में हार जीत होती है, स्पोर्ट्स में हार जीत होती है, पॉलिटिक्स में हार जीत होती है। ये सेलेक्ट कर लिया गया तो ये सेनेट का मेंबर हो गया, नहीं सेलेक्ट हुआ तो वो फुटपाथ पर आ गया, ये एमएलए हो गया, ये मेंबर ऑफ लेजिस्लेचर असेंबली में आ गया, या उसमें काउंसिल में आ गया। तो पॉलिटिक्स में, इलेक्शन में, जिंदगी में, बिजनेस में, उठने बैठने में हार जीत है। लेकिन इस्लाम ने हार जीत के इस सारे फलसफे को नोच के फेंक दिया और कहा सुन, जो मुझे पा जाए, जो मेरे कुर्ब में आ जाए, जो तौहीद का जाम पी ले, जो रसूल की मोहब्बत में सरशार हो जाए, शिकस्त उसकी तकदीर से निकाल देते हैं, हार उसकी किताबें जिंदगी से हार को मिटा दिया जाता है। इस्लाम ने बस यही कहा है, अरे तुम लड़ गए रसूल के लिए, तुम लड़ गए खुदा के लिए, हुआ क्या, बचे? मैंने कहा बच गया। कहा गाजी हो? कहा कट गए? मैंने कहा वो तो कट गया। कहा शहीद है, न ये हारा है न वो हारा है। हमारे यहां या तो गाजी कहते हैं या शहीद कहते हैं, और खुदा की कसम तारीख इस्लाम में न गाजी शिकस्त खुर्दा है न शहीद शिकस्त खुर्दा है। इसलिए कि शहादत तो वो लज्जत है कि बार बार शहीद से पूछोगे तो बार बार शहादत की दुआ करेगा, उसमें वो अजमत है कि बार बार वो शहीद होना चाहेगा,
और हार उसे कहते हैं जो दोबारा हम ना चाहें, हार उसे कहते हैं जिसे हम ना चाहें और जिसके लिए हम तड़पाएं, वो मुद्दा है, हार नहीं। मैं कहता हूं हारा वो है जो शहीद नहीं हुआ, वो मारा गया। हार वो गया जो कत्ल तो हुआ मगर शहीद नहीं है, बच के आया मगर गाजी नहीं है। तुम कितने ही बेजमीर हो जाओ, तुम कितने ही अंधेरे में चले जाओ, तुम्हारी हिम्मत नहीं है कि तुम ऐलान कर दो कि अमरीकी गाजी हैं, ये जो मार दिए गए हैं खवजी में, ये मार दिए गए हैं बेशुमार जिसे आज तक छुपाए बैठे हैं, तुम उन्हें शहीद नहीं कह सकते। इन सुअरखोरों को, इन शराबियों को, इन तसलीस के घरौंदे में बसे हुए लोगों को, ये तसलीस के मतवालों को क्या तुम गाजी कह सकते हो? क्या तुम शहीद कह सकते हो? क्या यहूदी गाजी होता है? क्या नसरानी शहीद होता है? क्या ये गोरे शहीद होते हैं? क्या ये बुश की कौम शहीद हो सकती है? क्या ये मेजर की नाजायज औलादे शहीद हो सकती है? क्या ये वेतरान की औलादे शहीद हो सकती है? क्या ये इसराइल के नाजायज बच्चे ये सब शहीद हो सकते हैं? मालूम हुआ जहां शहादत नहीं, जहां गजवा नहीं, जहां कोई गाजी नहीं होता, जहां कोई शहीद नहीं होता, वही बदकिस्मत गुरो है, वही बदकिस्मत गुरो है। रहा बगदाद का उजड़ जाना, रहा बगदाद पर बमबारी करना, बगदाद को तबाह बर्बाद करना। मैंने भी दिल में सवाल आया था, या गौसे आजम आया, लूट लिया फिर बस गया। तुमने बगदाद का मिजाज समझा नहीं है। बगदाद को लूटा तो जा सकता है मगर बसने से रोका नहीं जा सकता है, इसलिए कि अगर लूटने वाले अमरीकी हैं तो बसाने वाले गौसे आजम है, बसाने वाले हजरत अली है, बसाने वाले इमाम हुसैन है, बसाने वाले अब्बास अल बरदार है, बसाने वाले मूसा कासिम है। अरे हम हनफियों के इमाम आजम है, वहीं पर इमाम आजम है, वहीं पर इमाम गजाली है, तो वहीं पर बहुत जनद बगदादी है, वहीं पर अबू बकर शिबली है, जितने भी बुजुर्गान दीन किया ये सब बसाने वाले हैं। तुम बगदाद को फिर उजाड़ोगे, वो फिर बसेगा, मगर मिस्टर बुश अगर एक बार हमने मुत्तहिद होकर वाशिंगटन को उजाड़ दिया तो वहां बसाने वाला कोई नबी नहीं है, बसाने वाला कोई गौस नहीं है, बसाने वाला कोई इमाम नहीं है। तुम उजड़ोगे तो भिखारी बन जाओगे, हम उजड़ेंगे तो दरबारी बन जाएंगे, तुम उजड़ोगे तो भिखारी बन जाओगे। हमारा मिजाज चला रहा है, इसीलिए मैं कहता हूं कि बगदाद की लड़ाई को हारो जीतिए नक लगा करके नहीं, बल्कि बेजमीर अरबों में एक जमीर तो, ये नामर्दों में एक मर्द तो था। बात तो यह है जनाब कि मैं अगर 10 किलो का हूं तो 20 किलो से मुकाबला नहीं करता, मैं अगर 100 किलो का हूं तो 200 किलो वाले पहलवान से हाथ नहीं मिलाता। और यहां मिस्टर सद्दाम हुसैन को देखिए कि वो जानते हैं कि मैं अकेला हूं और 30-32 बाहर है, जितने छोटे बड़े शैतान हैं सब इकट्ठा हो गए, और इन शैतानों में जितने हमारी जमात के मुनाफिकीन थे साथ हो गए। अब ये 30-32 ममालिक एक साथ हो गए हैं तो हमारी हार तो डेफिनेट है, फिर ये डेडलाइन से बाहर, जो डेडलाइन थी वापस क्यों नहीं हो गए? तो उसका देख, मैं सद्दाम हुसैन हूँ, सद्दाम हुसैन मेरा नमूना है, इमाम हुसैन मेरा नमूना है, इमाम हुसैन। खुद उन्हीं से पूछो कि करबला जाने से पहले रिवर्स क्यों नहीं हो गए, इमाम मुस्लिम की शहादत की खबर पाते ही क्यों नहीं मनसूबा बदल दिया। उनका वो सब होगा जो उनके साथ हुआ है, मुहासरा होता है तो होने दो, ये अगर सेंक्शन करते हैं तो करने दो, इसलिए कि बगदाद की जमीन को सेंक्शन से दबाया नहीं जा सकता, वो क्योंकि इराक में करबला है और वो यजीद का सेंक्शन झेल चुका है। तो याद रखिए कि ये हो कैसे गया, ये हो कैसे गया, आपकी दिलचस्पी के लिए, ताकि आसानी से आपके दिलो दिमाग में हर बच्चे के बैठ जाए, आसानी के लिए बता दूं कि देखो सद्दाम के माने हैं बहुत ज्यादा दफा करने वाला, ये मुबालगे का सेगा है, जैसे फाइल होता है काम करने वाला, फाल होता है बहुत ज्यादा काम करने वाला, उसी तरह सद्दाम फाल की वजन पर है, बहुत ज्यादा दफा करने वाला, झपट कर बहुत ज्यादा हमला करने वाला। एक के माने में शाहीन के माना जो है, जो शाहीन की सिफत है वो पैदा होती है, और एक में डिफेंस करने वाला, और बुश के माने तो आप मुझसे बेहतर जानते हैं, BUSH, बुश बुश माने कांटेदार झाड़ी, खारदार झाड़ी, हर झाड़ी बुश नहीं है, छोटी सी कांटेदार, उसको बुश कहते हैं अंग्रेजी, तो बुश है कांटेदार झाड़ी। कुछ ताज्जुब न कीजिए, इसी कांटेदार झाड़ी में
सऊदी अरबिया का लंबा कुर्ता फंस गया। अब जब तक वो पूरा फाड़ न ले इन्हें छोड़ने वाला नहीं। क्या आप ये सोच सकते थे कि जिस जजीरतुल अरब से यहूद और नसारा को पैगंबर ने बाहर कर दिया हो वहां बुलाया जाए? हमारा सवाल सिर्फ इतना सा है कि हां मुसलमानों के दरमियान भी जंग हुई है। याद करो सिफीन की उस लड़ाई को जिसमें हैदर कर्रार के सामने माविया बिन अबी सुफियान है, हजरत माविया रजी अल्लाह तआला अन्हु अपनी इश्तिहादी बुनियादों पर कसास से उस्मानी के तहत अमीरुल मोमिनीन हजरत अली से मध्य मुकाबिल बनकर के खड़े हैं, तलवारें निकल आई हैं, सफेद बन गई हैं, और कैसर रूम ने उस वक्त अमीर माविया के पास पैगाम कहलाया कि तुम्हारी हुकूमत को बचाने और तुम्हारी हुकूमत को स्टेब्लिश और मजबूत करने के लिए हम अपनी फौज देने को तैयार हैं। अपना सफीर भेजा। अमीर माविया ने जब यह सुना कि कैसर रूम हमारा ताबुन करेगा, फौजी मदद करना चाहता है, तो जानते हो अमीर माविया ने क्या जवाब दिया? ओ सफीर, जाकर अपने बादशाह से कह दो ये हमारे मुसलमानों के बीच अपना जाति मसला है, इसको हम अपने इस्लाम के चौखटे में, अरब के चौखटे में, अपने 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 उसमें फार्मूले में इसको हल कर लेंगे। ये इज आवर पर्सनल मैटर, डोंट इंटरफियर इन आवर पर्सनल मैटर। उससे बोल देना कि अगर उसने मेरी मदद करने की कोशिश की और फौज भेजने का ख्याल किया तो मैं अपने चचा के बेटे अली से सुलह कर लूंगा और दोनों मिल करके उसे मारेंगे, दोनों मिल करके उसे मारेंगे। इसी मदीने की जमीन पर, इसी सिफीन की धरती पर, इसी सऊदी अरबिया में मौजूद इलाके में अली जा रहे हैं, और उसी सीरिया से जो सीरिया फैसला ना कर सका, जो दमिश्क गुमराह हो गया, जो असद के चक्कर में अंधेरों में भटकने लगा, उसी दमिश्क के जिम्मेदार ने, अमीर शाम ने, गवर्नर शाम ने उस वक्त कहा था कि ताकत ए ईसाइयों यहूदियों अगर हमारी मदद करोगे तो मैं अली से सुलह कर लूंगा और दोनों मिलकर के तुझको मारेंगे, इसलिए कि हमारा जाती मामला है। अगर सद्दाम हुसैन में और कुवैत के दरमियान कोई आपसी इख्तलाफ था तो इसको आपस में बैठकर हल किया जा सकता था, अरब फ्रेम में हल किया जा सकता था, इस्लामी फ्रेम में हल किया जा सकता था। और अगर बुश ने कहा था ए सऊदीया में तेरी हेल्प करना चाहता हूं, ए फहद में तेरी मदद करना चाहता हूं, जिस तरह कैसर रूम ने माविया की मदद करने को कहा था, अगर बुश ने फहद की मदद करने को कहा था तो जिस तरह माविया ने जवाब दिया था, ए फहद तूने क्यों नहीं जवाब दिया, ए सऊदीया तूने क्यों नहीं जवाब दिया, ए मदीने का हक दावा करने वाले तूने क्यों नहीं जवाब दिया, तूने क्यों नहीं कह दिया कि सद्दाम से हमारा यह अपना मिला है, हम इसे अपने चौखटे में हल कर लेंगे, इसे इस्लामी फ्रेम में हल कर लेंगे, आपस में भाई भाई हैं, हम बैठ करके हल कर लेंगे। मगर अगर तुमने हमें फौज भेजी, ए बर्तानिया वालों अगर तूने फौज भेजिया, ए अमेरिका वालों तुमने अगर फौज भेजा तो मैं सद्दाम हुसैन से सुलह कर लूंगा और दोनों मिलकर के तुम्हें मारेंगे, यह जवाब क्यों नहीं दिया? और अगर यह जवाब नहीं देना है तो कुर्सी छोड़ करके तुम खुदकशी कर लो, चुल्लू भर पानी में डूब के मर जाओ, वरना वो दिन दूर नहीं जब हम हज करने भी आवेंगे और तुमसे कुर्सी छीनने भी आवेंगे, तुम्हारा इख्तदार लेने भी आवेंगे। हमारा हज सिर्फ काबे का चक्कर लगा के नहीं रह जाएगा, बल्कि हम रसूल के गद्दारों को चुन चुन करके मारेंगे, और इसलिए मारेंगे ताकि दुनिया को अली की याद आ जाए, दुनिया को सहाबा की याद आ जाए, दुनिया को रसूल के वफादारों की याद आ जाए। अगर हम तुझे झेलना जानते हैं, मगर तूने जो किया है, तूने अपने गले में क्रॉस पहन लिया था, हम इसलिए हमारा सर झुक गया। मिस्टर फहद तुमने क्रॉस पहना है, जॉर्ज क्रॉस पहना है, तुमने क्रॉस पहन लिया, हाँ एक क्रॉस तेरी हिम्मत कैसे पड़ी कि फहद के गला में चला जाए? तो क्रॉस ने कहा जिस दिल में मोहम्मद नहीं होते हम वहां आसानी से चले जाते हैं, जिस दिल में पैगंबर की मोहब्बत नहीं होती, जिस दिल में मुस्तफ़ावी इनकलाब का एहसास नहीं होता, ये इनकलाब दीवारों में लिखने के लिए नहीं है, ये इनकलाब कपड़ों पर लिखने के लिए नहीं है, ये इनकलाब सिर्फ वाल के ऊपर लिखने के लिए नहीं है, ये पेपर वाल पर हम नहीं लिखेंगे। अगर सुन्नी तुम एक हो जाओ तो ये इनकलाब
तुमको हम तहरान की धरती पर दिखाएंगे, ये इंकलाब हम तुमको रियाज की जमीन पर दिखाएंगे, ये इंकलाब हम तुमको गुंबदे खजरा के नीचे रसूलुल्लाह की दुआओं के साथ दिखाएंगे, शहीदों के लहू के साथ दिखाएंगे। इसलिए कि भारत की धरती पर अगर बाबरी मस्जिद को बचाने के लिए करोड़ों मुसलमान अपनी जिंदगी दे सकता है, तो मक्का मदीना की अवरू बचाने के लिए दुनिया का हर मुसलमान अपने लहू का आबशार जारी कर सकता है, अपने लहू का दरिया बहा सकता है। इसलिए कि हम जानते हैं कि जो रसूल पे मरता है, जो रसूल के लिए मरता है, वो मरता ही नहीं, क्योंकि हमारा रसूल वो रसूल नहीं है जो रसूल था, हमारा रसूल वो रसूल नहीं है जो रसूल था, बल्कि हमारा रसूल ऐसा रसूल है जो अल्लाह का रसूल है, मोहम्मद। मौला ताला इस इनकलाब की हम जवानियां लुटाएंगे, इनकलाब लाएंगे कहां? मदीना में। ये जवाब तेरे जमीर को देना है, जवानियां लुटाएंगे अपनी, इनकलाब लाएंगे कहां? और जब पुकारा आपने कौन, किसने पुकारा, सर वकफ आएंगे कहां? वही जिसके बारे में कुरान कह रहा है मुहम्मदुर रसूल, मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रसूल हैं। वाखर दावाना अलहम्दुलिल्लाह। मैं तमामी